भाई लोग देख सकते हो क्लोज है अपना, फिक्स से जोड़ी प्रिंट हो जाएगी भाई। सभी को बोल रहा हूँ 0 पंजे दबा के खेल देना। पैनल भी अच्छा है भाई, ठीक है। सभी को बोल रहा हूँ पैनल भी अच्छा है और क्लोज 0 पंजा फिक्स है। तो जिसको डर लगता है तो 4 अंक खेलने वालों के लिए पंजा, 0, अट्टा और सत्ता खेल देना भाई। और जिसको सिंगल खेलना हो तो 0 पंजा खेल देना भाई, 0 सिंगल शूट। और जिसे डर लगता है मतलब फेल होने का डर लगता है, पास होने का डर नहीं लगता, 4 अंक खेलना चाहते हैं तो 0 पंजा और अट्टा सत्ता खेल देना, ठीक है। बाकी ये ओपन यही प्रिंट जोड़ी प्रिंट होगी भाई, 0 पंजा फिक्स है। पैनल भी अच्छा है, मस्त फिक्स है भाई। जिसे अच्छा लगे खेल देना दबा के, ठीक है। लॉस कवर हो जाए भाई। पैनल अपना था 699 था, साला आया है 499, कट हो गया है पूरा। सिंगल शूट पैनल दिया था यार मैंने 699 का, तो हुआ है 499 आ गया। लक खराब है, इसलिए बोल रहा हूँ ये क्लोज फिक्स है भाई, ठीक है। सभी को बोल रहा हूँ खेल लेना, लॉस कवर कर लेना, ठीक है।